एक किसान पूरा गन्ने का रस पी जाता है, फिर भी उसकी भूख नहीं मिटती। गुस्से में वह एक तोते को डराने लगता है। डर के मारे तोता जमीन पर आम का बीज बो देता है और रोज उसमें पानी डालता है। कुछ दिनों में पेड़ बड़ा हो जाता है और ढेर सारे आम लग जाते हैं। तोता आम तोड़कर बैलगाड़ी में भरता है और किसान के पास ले जाता है। किसान आम खाकर खुश हो जाता है, लेकिन तोता उदास होकर रोने लगता है। ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।